तो दोस्तों सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, क्या आपको क्या आपकी खर्राटे की आवाज़ से घर वाले सो नहीं पाते या खुद आपको पता ही नहीं चलता कि आपको रात भर जो आप इतनी गहरी तेज खर्राटे क्यों लेते हैं, ये किसी को भी पता नहीं चलता है, क्योंकि हमें दूसरा आदमी ही बताएगा जो हमारी जो समस्या है। तो ये खुद आपको पता ही नहीं चलता कि आप रात भर इतनी तेज खर्राटे क्यों लेते हैं। तो आज इस वीडियो में जानिए खर्राटे क्यों होती है।